हेलो एवरीवन। तो कैसे हैं आप लोग? आप लोग के सामने एक छोटा सा एक क्लिप लेके आया हूँ और वो क्लिप आज थंबनेल देख के तो समझिए होंगे कौन सा वीडियो है। तो एक ब्लॉग लाया हूँ छोटा सा। उस वीडियो को अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेलेक्ट करके दीजिएगा, ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन पे आप तक पहुँचे। तो चलिए, मैं को ज़्यादा बयान ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हाय, तो कौन सा क्लिप कौन सा था वो मैं दिखा रहा हूँ। वो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, देखते रहिए और वीडियो में कंटिन्यू रहिए। दिखाता हूँ। वैसे मैं डिलीवरी तो पहले ही किया हूँ, तो टाइम नहीं मिला था, इसीलिए दिखा नहीं पाया। तो आइए दिखाते हैं। हाय, तो पेश करते हैं। और डिलीवरी सबसे पहले ही आ गया था तो वीडियो नहीं बना पाया। अब आएगा मज़ा। एचडी वॉइस को रिकॉर्डिंग दिखाते हैं अनबॉक्सिंग करके। कंटिन्यू रहिए वीडियो पे। तो इसका अनबॉक्सिंग करके दिखाते हैं। दिखाते हैं बोया कंपनी का माइक। धीरे धीरे सब खरीद लेंगे। स्पेशल एचडी क्वालिटी का। अब वैसा जैसे वॉइस सुनते थे पहले वैसे आपको नहीं मिलेगा। अब बहुत ही हाई क्वालिटी का मिलेगा रिकॉर्डिंग। तो कैसा है कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। और एक चीज़ देख ही ले होंगे। देखिए, काफ़ी लंबा और इसका वायर भी काफ़ी तगड़ा है। देखिए, इसको मैं यहाँ पर लगा लेता हूँ। इसमें कोई टिकटॉक वीडियोस भी बहुत अच्छी तरीके से बना सकते हैं। अब यहाँ भी या तो अंदर भी कहीं पर छुपा के बना सकते हो, इसीलिए मैंने मंगवाया। और धीरे धीरे स्टैंड भी हो जाएगा। कुछ सपोर्ट करते रहिएगा ताकि आप लोग के लिए बहुत ऐसे ही न्यू अपडेट्स लाता रहता हूँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और कोई एडिट करना चाहता है तो उसका भी वीडियो मैंने आई बटन में दे रखी होंगी, क्लिक करके देख लीजिएगा, या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे के रखा है, देख लीजिएगा। एडिट करना चाहते हैं तो बहुत ही सिंपल एडिट मैं सिखाता हूँ, ज़्यादा झंझट नहीं। कोई भी प्रॉब्लम हो इंस्टाग्राम पे आप फॉलो करके आप मैसेज कीजिए। अब देखिए वॉइस कैसा है बताइएगा। तब तक मिलते हैं अगर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।